वेलकम टू माय चैनल रफीक गैराज में आपका स्वागत। यह हीरो स्प्लेंडर प्रो बाइक और इसमें स्टार्टिंग को प्रॉब्लम कोई नहीं हो रहा। आपको मैं पूरी लाइफ प्रूफ दिखाता हूँ इस गाड़ी में एक्चुअल प्रॉब्लम है क्या और कहां से ऐसा होता है। तो गाइस अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर और बेल आइकन बटन को दबा दे ताकि आने वाले वीडियो सबसे पहले आपका पास नोटिफिकेशन आता रहेगा। तो हम स्टार्ट करते हैं, इग्निशन को ऑन करते हैं। तो जैसे मैंने इग्निशन को ऑन किया, देख सकते हैं न्यूट्रल लाइट जल रहा है और हेडलाइट भी जल रहा है। तो इसको हम किक से स्टार्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं किक से स्टार्ट हो रहा, कोई दिक्कत नहीं होगा। किक से एक बार किक मारने से बाइक स्टार्ट हो जा रहा। और हम सेल्फ मारेंगे, आपको सेल्फ का प्रॉब्लम दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर हम सेल्फ में बटन जैसे दबाएंगे तो गाइस देख सकते हैं कहाँ से साउंड आ रहा है, यहाँ सेल्फ से साउंड आ रहा है। जैसे मैं यहाँ पर सेल्फ बटन दबा रहा हूँ तो देख सकते हैं सेल्फ मेरा घूम रहा है बट बाइक स्टार्ट नहीं हो रहा। मैग्नेट नहीं घूम रहा, शायद इसका मैग्नेट का जो लॉक है वो शायद लॉक या खुल गया है या तो खराब हो गया है। इसका वजह से क्या हो रहा है, मैग्नेट को सही से घुमा नहीं पा रहा। सेल्फ मेरा सही है, सेल्फ पर कोई दिक्कत नहीं हो। फिर एक बार हम सेल्फ बटन को दबा के दिखा रहा हूँ तो देख सकते हैं गाइस सेल्फ चल रहा है, मेरा बाइक स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो देख सकते हैं जैसे हम सेल्फ बटन दाब रहा हूँ सेल्फ घूम रहा है, बाइक स्टार्ट नहीं हो रहा है। चलिए इसका प्रॉब्लम हम दिखाते हैं। पहले मैग्नेट सेट का चैम्बर खोलेंगे, वो सेट खोल के हम पूरी डिटेल बताऊंगा कहाँ से क्या हो रहा है और क्या प्रॉब्लम की वजह से इस तरह से हो रहा है। ये जो मैग्नेट चैम्बर है इसको हम पहले ओपन करेंगे, फिर हम सेल्फ मार के देखेंगे कहाँ से मेरा प्रॉब्लम हो रहा है। तो गाइस हम पहले चैम्बर खोलेंगे। तो चैम्बर खोलने के लिए आपको 8 नंबर का जो बोल्ट दिख रहा है सारे बोल्ट को खोलना है, फिर ये भी चैम्बर को निकाल लेना है। ये मेरा चैम्बर खुल गया है। एक बार हम सेल्फ मार के देखेंगे क्या मेरा ये घूम रहा है कि मैग्नेट घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है। मेरा चैन भी सही है, चैन में कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। क्या मेरा प्रॉब्लम कहाँ से हो रहा है, क्या ये मैग्नेट घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है। तो गाइस देख सकते हैं सेल्फ ये घूम रहा है, ये मैग्नेट नहीं घूम रहा है। देख सकते हैं जैसे मैं सेल्फ मार रहा हूँ सेल्फ घूम रहा है, ये मैग्नेट नहीं घूम रहा। तो इसका शायद लॉक या तो टूट गया, लॉक जो खुल गया होगा। तो इसे हम खोलते हैं। ये 14 नंबर का जो बोल्ट है और इसका पुलर आता है हीरो होंडा, उसे हम खोल लेते हैं पहले। तो पहले ये बोल्ट को हम खोलेंगे, जो 14 नंबर का जो बोल्ट है इसको हम खोल लेते हैं। यह 14 नंबर का बोल्ट मिल गया है, उसके बाद इसको खोलना है। तो पहले आपको इसमें कुछ ऐसा सपोर्ट देना है मैग्नेट में, मैग्नेट घूम रहा है। यह जो डोर दिख रहा है इसमें हम प्लग को इस तरह से यहाँ से हम चिपका देंगे, थोड़ा हम सटा देंगे, लॉक कर देंगे। उसके बाद इसको खोलना है। ये मेरा लूज हो चुका है, फिर ये खुल जाएगा। एक वाशर दिया रहता है। ये मैग्नेट कूलर है, इसको हम लगा के हम खोलते हैं। इसमें इसे टाइट मारने के बाद इसको टाइट मारना है, ये मैग्नेट बाहर आ जाएगा। इसमें हम चोट मारेंगे हैमर की मदद से, इसमें हम चोट मारेंगे तो ये मैग्नेट बाहर आ जाएगा। ये देख सकते हैं ये बाहर निकल गया। जैसे इसको घुमाएंगे तो मेरा मैग्नेट जो है बाहर आ जाएगा। तो गाइस देख सकते हैं ये मैग्नेट खुल चुका है और इसका लॉक भी है, लॉक कहीं नहीं गया। ये लॉक है, लॉक का कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। ये भी घूम रहा है, एक बार और हम घुमा के देखते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर जो छर्रा रहता है, बूश रहता है, इसका बूश नहीं है। एक भी इसका अंदर जो बूश रहता है वो बूश नहीं है। इसमें हम नया बूश डाल के हम देखेंगे, इसका एक भी बूश नहीं है। चलो हम उसको बूश हम लगा के इसमें देखते हैं। तो सो गाइस मुझे मिल गया है, देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है गोली क्लच किट फैशन प्रो का है और CD डिलक्स में है। मॉडल नंबर देख सकते हैं स्प्लेंडर NXG का है, प्लस प्रो HF डिलक्स। और ये साइड देख सकते हैं मॉडल। और इसको हम पहले लगाएंगे इसमें हम। और यहाँ पर जो 3 एलंगी नॉट रहता है हम तीनों को निकाल लिया बाहर। और ये जो बेरिंग है इसको भी बाहर निकाल लिया हूँ।
और यहाँ पर देख सकते हैं जो गोली जो इसका आपको हम दिखा रहा हूँ नज़दीक से, ये जो नया जो गोली है स्प्रिंग और जो इसका लंबा तरह से जो छर्रा है वो इसमें अटका हुआ है, जो नहीं निकल रहा है। काफ़ी मैं कोशिश कर रहा हूँ मगर निकल नहीं रहा है। देख सकते हैं तीनों में फंसा हुआ है, एक यहाँ पर है और एक इसमें है और एक इसमें, तीनों में अटका हुआ है, जो कि बहुत कोशिश कर रहा हूँ नहीं निकल रहा है। पूरी तरह से ब्लॉक हो चुका है, वो निकल जाना चाहिए मगर नहीं निकल रहा है। और मैं थोड़ा कोशिश करता हूँ, निकल जाएगा तो मैं चेन कर दूंगा, फिर आपको मैं बाइक स्टार्ट करके दिखाऊंगा। तो अभी तक नहीं निकल पा रहा है। मुझे लग रहा है कि ये जो बेरिंग है ये पूरा सेट को चेन करना पड़ेगा, वरना ऐसा तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि काफ़ी इसमें मतलब जाम हो चुका है, नहीं निकल रहा है। पूरी तरह से ब्लॉक हो चुका है। तो मैंने कोशिश बहुत किया मगर नहीं निकल रहा है। अब इसी को चेन करना पड़ेगा। तो फिलहाल मेरा पास नया नहीं है, मेरा पास ये गोली जो छर्रा है ये मेरा पास था। तो मैंने सोचा कि इसी का प्रॉब्लम होगा, तो इसका छर्रा बिल्कुल नहीं है और पूरी तरह से ब्लॉक हो चुका है। ये अगर निकल जाता तो मैं इसको चेन कर देता, मगर मेरा पास ये फिलहाल स्टॉक में नहीं है। मैं इसको मार्केट से लाऊंगा तब ये सही हो पाएगा। नहीं निकल रहा है, बहुत कोशिश कर रहा हूँ मगर नहीं निकल रहा है। अब इसी को ही चेन करना पड़ेगा। तो गाइस नहीं निकला है, अब मैं इसको चेन करूँगा। अभी तो मेरा पास फिलहाल नहीं है, मैं मार्केट से लेके आऊँगा तब मैं चेन करके और दिखाऊँगा बाइक स्टार्ट करके। तो फिलहाल मैं यहीं पर वीडियो ख़त्म करता हूँ। पार्ट 2 में मैं आपको दिखाऊँगा ये चेन करके और किस तरह से चेन किया था पूरी डिटेल में बताऊँगा, और बाइक को भी स्टार्ट करके दिखाऊँगा। तो यहीं पर वीडियो ख़त्म करता हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगला वीडियो आएगा नेक्स्ट टाइम पार्ट 2 में।